बांग्लादेश में बला मुआवजा अजरत और काम के अवकात के लिए मुजाहरे करने वाले सैकड़ों मजदूरों पर पुलिस की फायरिंग से पांच अफराद हलाक हो गए पुलिस अहदेदारों ने बताया कि फायरिंग का तबादला मुल्क के जनूब मशरकी हिस्से में चीनी माली आनत से चलने वाली बिजली घर के तमीराती मकाम पर हुआ चटागोंग शहर के एक सीनियर पुलिस अफसर अनवर हुसैन ने बताया कि बनसखली के इलाके में कोयले से चलने वाली चिटगोंग पावर प्लांट सी पी पी की जगह पर पुलिस ने हफ्ते के रोज़ मुजाहरीन की तरफ से हमला होने के बाद फायरिंग करने पर मजबूर होना पड़ा एक जूनियर पुलिस ऑफिसर जो शिनाख्त नहीं करना चाहता था क्योंकि उसे मीडिया से बात करने का मिजाज नहीं है ने कहा जैर तामीर प्लांट में चीनी शहरी काम कर रहे हैं पुलिस को गैर मुल्कीयों की मौजूदगी के लिए साइट पर इजाफी एहतियाती तदाबीर अपनाना पड़ा बनसखली के कुछ रिहाइशियों ने बताया कि अजरत पर तनाज़ा कई दिनों से जारी है बांग्लादेश में कायम एस आलम ग्रुप और चीन के शेडोंग इलेक्ट्रिक पावर कंस्ट्रक्शन कॉर्पोरेशन थ्री सेपको थ्री के दो कंपनियों के एक ग्रुप ने सन 2016 में 1320 मेगावाट पावर प्लांट को मुश्तरक तौर पर तमीर करने का माहे पर दस्तखत किए थे 2016 में माहरीन ने बताया कि माहौलियाती असर अंदाजा ई या आवामी मशावरत के बगैर प्लान की तमीर के लिए इकदाम उठाए जा रहे थे जो किसी भी तमीर के लिए लाजमी हैं इन खदसात को बहुत सारे मकामी बाशिंदों ने शाया किया सन 2016 में भी बनसखली में मकामी रिहायशियों के एक ग्रुप पर पुलिस ने उस वक्त फायरिंग की जब वो प्लांट की तामीर पर एहतजाज कर रहे थे जिसमें कुल छः अफराद हलाक हो गए थे